Subscribe to my channel and press the bell icon to see my videos first. हाय गाइस, आई एम कुणाल और आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी कार को किस तरह से ड्राइव कर सकते हैं। क्योंकि मोस्टली लोगों की जो प्रॉब्लम होती है वो यही होती है, वो ड्राइविंग सीखना तो चाहते हैं पर वो सीख नहीं पाते कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से। आई होप मेरी जो वीडियो है आपको काफ़ी हेल्प करेगी ड्राइविंग सीखने के लिए। गाइस, कार को ड्राइव करने का जो प्रोसेस है ये तो आप 10-15 मिनट में सीख जाते हैं, बट मेन जो डिफ़िकल्टीज़ फेस करनी होती है वो ट्रैफिक एरिया, ट्रैफिक जोन में करनी होती है। तो आप जब भी एक्सपीरियंस मिलेगा आपको, जब आप थोड़ा थोड़ा टाइम निकाल करके ट्रैफिक एरिया में आप ड्राइव करेंगे। क्योंकि पार्किंग एरिया में पार्क करना, ये सारी चीज़ें हमको आनी चाहिए प्रॉपर्ली। तो ये एक्सपीरियंस ना आपको वहीं से मिलेगा गाइस। और सेकंड चीज़, सेफ्टी का काफ़ी ध्यान रखने की ज़रूरत है। कार को ड्राइव करते वक्त सीट बेल्ट ज़रूर पहनिएगा और सामने वाले की सेफ्टी का भी काफ़ी ध्यान रखिएगा। और जो प्रोसेस है कार को ड्राइव करने का वो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। स्टेयरिंग के जस्ट नीचे ये 3 पैडल दिए होंगे। पहला होता है क्लच, दूसरा पैडल होता है ब्रेक और थर्ड जो पैडल होता है ये होता है एक्सीलरेटर। अब मैं आपको बता दूं कि क्लच जो है, जब भी आप कोई भी गियर को चेंज कर रहे हैं या स्टार्ट करने वाले हैं तो क्लच को पूरा प्रेस करके ही करना है, या फिर आप इंजन को ऑन कर रहे हैं तब भी ध्यान रखने वाली बात है कि क्लच पैडल पूरा प्रेस हुआ होना चाहिए। उसके जस्ट बाद जब आप कोई भी गियर चेंज कर रहे हैं, जैसे कि पहली बार आपने इंजन स्टार्ट किया और आप पहला गियर लगा रहे हैं, तो उसके लिए पहले क्लच पैडल पूरा प्रेस कर दिया और थोड़ा सा हमको जो है एक्सीलेटर को प्रेस करके रखना, हल्का सा, ज़्यादा नहीं करना है। अगर ज़्यादा कर देंगे तो एकदम, या तो इंजन भी बहुत आवाज़ करेगा और झटके से कार आगे की तरफ मूव करेगी। तो इसको जो है बिल्कुल हल्का सा इतना सा प्रेस करके रखना है और स्लोली स्लोली जैसे आप रिलीज़ करेंगे कार आगे की तरफ बढ़ेगी। और सेकंड वाला जो पैडल है ये है ब्रेक। जब भी आपको कार को रोकना है तो उसके लिए आपको एक्सीलेटर पे पूरा पैर हटा दीजिए, क्लच पैडल को पूरा प्रेस करके हल्का हल्का स्लोली से आपको ब्रेक पैडल को प्रेस करना है। अगर आप इसको एकदम प्रेस कर देंगे तो झटके से पूरा एकदम से ब्रेक लग जाएंगे, सारे टायर्स वगैरह जो स्किड हो जाएंगे और कार एकदम झटके से रुक जाएगी। तो ये नहीं करना है आपको, उसको स्लोली से प्रेस करना है, वो भी क्लच दबाने के बाद में। ऐसा नहीं क्लच छोड़ा हुआ और आप ब्रेक दबा रहे हो तो इंजन पे काफ़ी लोड आता है और काफ़ी सारी रिस्क होती है। तो आपको ये चीज़ नहीं करना है। जब भी आप ब्रेक अप्लाई करेंगे तो उसके लिए पहले पूरा क्लच दबा दीजिए और स्लोली ब्रेक पैडल को प्रेस कीजिए। मैं आपको गियर के बारे में बताऊं तो 2 तरह के गियर बॉक्स होते हैं कार्स के अंदर। एक तो होता है ऑटो ट्रांसमिशन और एक होता है मैनुअल ट्रांसमिशन। मैनुअल, अभी जो मेरी कार में है ये है मैनुअल ट्रांसमिशन। इसमें जो ये डायग्राम बना हुआ है ये पूरे गियर्स को आइडेंटिफाई करता है कि किस तरह से हमको गियर को यूज़ करना है, किधर कौन सा गियर आएगा। तो उसके लिए सबसे पहले आप जैसे ही क्लच पैडल को पूरा प्रेस करेंगे तो पूरा डायग्राम के अकॉर्डिंग इसको यहाँ ले जाकर ऊपर की तरफ कर देंगे फर्स्ट गियर, और इसको नीचे की तरफ करेंगे तो सेकंड, सेंटर में छोड़ के थर्ड, और नीचे की तरफ फोर्थ आ जाएगा। साइड में ले जाकर ऊपर कर देंगे तो फिफ्थ, और इसके जस्ट अपोजिट नीचे सिक्स्थ गियर आ जाएगा। और सेंटर में छोड़ते ही कार अभी न्यूट्रल है। और रिवर्स गियर लगाने के लिए ये जो नीचे स्विच दिया हुआ है आप इसको ऊपर की तरफ पुल करेंगे और डायग्राम के अकॉर्डिंग साइड में ले जा कर के पूरा, और इसको जैसे ही ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे तो ये अभी रिवर्स गियर आ गया। उसके बाद में अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो है हैंड ब्रेक होता है। अगर आपकी कार कहीं पर ऐसी स्लाइडिंग वाली जगह पर या फिर जहाँ पर ढलान हो, ऐसी जगह पर अगर आपने पार्क की हुई है तो आप इस हैंड ब्रेक को ऊपर की तरफ पुल कीजिएगा, उससे गाड़ी जो है वहीं पर रुक जाएगी या फिर बिना ब्रेक लगाए हुए आगे या पीछे नहीं जाएगी। अगर हम बात करें स्टीयरिंग के तो 2 तरह के स्टीयरिंग होते हैं, एक तो पावर स्टीयरिंग और नॉर्मल स्टीयरिंग। पावर स्टीयरिंग में अगर हम राइट साइड में स्टीयरिंग को टर्न करते हैं तो फ्रंट व्हील भी राइट साइड टर्न हो जाते हैं, और इसके अपोजिट हम लेफ़्ट साइड टर्न करते हैं तो फ्रंट व्हील भी लेफ़्ट साइड टर्न हो जाते हैं, कुछ इस तरह। स्टीयरिंग के बाद में जो हमको करना होगा, पहले क्लच पैडल को इस तरह से पूरा प्रेस करके हैंड ब्रेक को रिलीज़ करके पहले चेक कर लें कि हाँ न्यूट्रल है कि नहीं कार। फिर उसके बाद जस्ट स्टीयरिंग के नीचे इग्निशन स्विच दिया होगा, वहाँ पर कार की की को एंटर करके ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद उसको स्टार्ट करिए। इसको थोड़ा सा और ऊपर की तरफ जैसे आप घुमाएंगे कार इस तरह से स्टार्ट हो जाएगी। स्टार्ट होने के बाद में पहले आप क्लच पैडल को पूरा प्रेस करेंगे। ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये पूरा प्रेस होना चाहिए। उसके बाद में जैसे डायग्राम में बताया हुआ पूरा इस तरफ ले जा कर के फर्स्ट गियर ऊपर की तरफ लग गया,
और जैसे आप धीरे धीरे पैडल को रिलीज़ करेंगे कार फ्रंट में मूव होना स्टार्ट कर देगी। और ध्यान ये रखना है कि इसको जब भी आप रिलीज़ करें इसको स्लोली रिलीज़ कीजिएगा। एकदम छोड़ देंगे तो झटका खा के या तो कार बंद हो जाएगी या फिर रुक नहीं पाई तो आगे जाके बहुत स्पीड में आगे की तरफ मूव करेगी। और सेकंड स्टेप जो करना है, अगर आपको जैसे आप फर्स्ट में उठाएंगे उसके बाद फॉर एग्ज़ाम्पल स्लोली पेडल रिलीज़ किया, कार मूव कर रही है और स्पीड के अकॉर्डिंग फिर सेकंड गियर, फिर स्लोली रिलीज़ किया, इस तरह से कार फ्रंट में मूव करना स्टार्ट कर देगी। तो आप यहाँ पर 6 गियर जो हैं टोटल यूज़ कर सकते हैं फॉरवर्ड जब भी अपनी कार चलेगी तब। और रिवर्स गियर के लिए न्यूट्रल करने के बाद में क्लच पेडल को प्रेस कीजिए पूरा, सेम इसको इस तरह से उठाना है जैसे मैंने आपको वीडियो में पहले बताया, और पूरा ले जाकर साइड में ऊपर की तरफ रिवर्स गियर लग गया। अब उसके बाद स्लोली पेडल को रिलीज़ करना है तो कार जो है रिवर्स में मूव करना स्टार्ट कर देगी। तो ये सिंपल प्रोसेस है कार को ड्राइव करने के लिए। आप नॉर्मल अपनी कोई भी कार को इसी तरह से ड्राइव कर सकते हैं। गाइज़, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन या सजेशन हो या मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।